أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سسترز، مجھے مائک آن کر کے جواب دیجیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ما شاء الله ما شاء الله. سو میں بھی دیکھ رہی ہوں کہ کلاس میں کافی ساری سسٹرز موجود ہیں. ما شاء الله. آئی نو کہ آج ہماری کلاس کا ٹائم چینج ہوا ہے ڈیو ٹو جینون ریزن، اور یہاں کلاس میں بہت سارے لوگ موجود ہیں جو کہ جن کو میں دیکھ رہی ہوں. سسٹر آمنہ محبوب ہیں، عائشہ خان ہیں، عمان سے عائشہ خان ہیں، خالدہ قمر ہیں، طیبہ نور ہیں، اور ابھی ایک لمحہ پہلے ہمارے ساتھ مریم احسن، مناہل اور فضا بھی موجود تھی. میرا خیال ہے کوئی ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے انہوں نے ابھی لیو کیا ہے. آئی بلیو وہ ابھی جوائن کریں گی ہمیں دوبارہ، اور انشاءاللہ ابھی اور بھی لوگ ہمیں جوائن کریں گے. بٹ آئی نو شیڈیول تھوڑا سا چینج ہوا ہے آج کے لیے اونلی، اور آپ کا ٹائم تھوڑا چینج کرنے کی ضرورت پیش آئی اور یہ ضروری تھی. بٹ اینی ویز، اگر آپ لوگ کسی وجہ سے لائیو کلاس کا حصہ نہیں بن پائے تو آپ ریکارڈنگ ضرور سنیں. بٹ یو نو اٹس ریویژن ٹائم، اور لائیو کلاس میں جو انرجی ہوتی ہے آپ اس سے زیادہ سیکھتے ہو، بعد میں سننا ایون مشکل لگتا ہے. اینی ویز، ہم اپنے لیسن کی طرف چلتے ہیں. ہم نے انڈرسٹینڈ قرآن کورس 1 دا ایزیسٹ وے، اس کے فرسٹ 11 چیپٹرز مکمل کیے ہیں، اور طریقہ کار کے مطابق جب 20 ٹوٹل چیپٹرز میں سے 11 چیپٹرز مکمل ہوتے ہیں تو ایک کوئز کنڈکٹ ہوتا ہے، کائنڈ آف ویری سویٹ اسسمنٹ، رائٹ؟ بہت ایزی، بہت انٹرسٹنگ ہوتی ہے، بٹ ضروری بھی ہے، یو نو. سو 11 چیپٹرز ہمارے ہو چکے ہیں. سو آج ہم جنرلی بیسک چیزوں کو ریوائز کریں گے، کوشش کریں گے گرامر جو کہ اصل ٹیکنیکل چیزیں وہاں ہوتی ہیں، ہم اتنے تھوڑے ٹائم میں ان کی سب ٹیکنیکل چیزوں کو ریوائز کر لیں گے. اور یقیناً جو لوگ اس ریویژن کا حصہ بن رہے ہیں ان کے لیے انتہائی آسان ہو جائے گا مڈ کوئز کو اٹیمپٹ کرنا. یا میں یہ بھی کہنا چاہوں گی، ان شاء اللہ آج یا کل تک آپ کو جتنے آپ کے ہوم ورکس پریویس ہیں، ویسے آپ کے پاس موجود ہوں گے، لیکن اکٹھے کر کے 1 سے 11 تک کے سب لنک ہم آپ کو ایک ساتھ شیئر کر دیں گے تاکہ آپ تسلی کر سکیں. جن کے کوئی ہوم ورک پینڈنگ ہیں وہ ان کو مکمل کر لیں، اور اس ویک میں آپ کوشش کیجئے اس کو مکمل کریں. کسی کو اگر کوئی دقت پیش آ رہی ہے کسی بھی وجہ سے، وہ پورا کام نہیں کر پا رہا، کوئی بھی ریزن ہو سکتی ہے، سو پلیز آپ ڈسکس کریں. دس از ناٹ اے سولیوشن کہ ہم خاموشی سے گروپ لیو کر دیں کہ اوہو میرے 2-3 چیپٹرز رہ گئے ہیں یا کچھ. وٹ آئی بلیو کہ ہم قرآن کو جب جوائن کرتے ہیں یہ بہت بہترین کام ہے. اتنا کہتے ہیں نا کہ منتخب کیا اللہ نے، چوز کیا ہے، رائٹ؟ اور اللہ نے اگر انتخاب کر لیا ہمارا تو ہمیں لیو نہیں کرنا چاہیے. میں ایک بات یہ سمجھانا چاہتی ہوں، اٹس اوکے اگر سم ہاؤ ہماری بہت جینوئن ریزنز ہیں، ہم کہیں مصروف ہیں، تو بھی لیو کرنے سے بیٹر ہے کہ آپ کچھ تو اٹیمپٹ کر لیں. اگر آپ نے ایک چیز کو جوائن کیا ہے تو اسے لیو نہیں کرنا چاہیے. یہ بات میری آپ سمجھیں، اس کی ڈیفینیٹلی ریزن ہے، اس کا فائدہ ہے آپ کی لائف میں. کنیکشن رہنا بہت ضروری ہوتا ہے، اسی کے ساتھ آپ دوبارہ کنٹینیو کر لیں گے. پیون ہوم ورکس آپ جتنے کر سکے، ابھی تو آپ کے پاس بہت ٹائم ہے، فائنل کوئز تک آپ سب کر لیں گے آئی نو، لیکن اگر آپ کو مشکل بھی لگ رہا ہے کچھ ریزنس کی وجہ سے آپ اٹینڈ نہیں کر پا رہے، آپ کچھ نہ کچھ کچھ پرسنٹ کام کر سکتے ہیں. 50% کر لیں، رائٹ؟ اتنا بھی نہیں کر پا رہے 20% کر لیں، 10% کر لیں، اور کچھ نہیں تو ایٹ لیسٹ موٹیویشن ہو رہی ہے کہ چیزیں آ رہی ہیں. سو یہ ضروری ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو لیو کر کے اور آپ سوچیں ہم 1-2 مہینے بعد جوائن کریں گے. دیکھیں میں ہمیشہ کہتی ہوں ناؤ اور نیور، ابھی یا کبھی نہیں. تو آنے والا کل تو کسی نے نہیں دیکھا نا، تو ہمیں یہ نہیں سوچنا کہ ہم ڈسکنیکٹ ہو جائیں. کنیکشن رکھیں جتنے پرسنٹ آپ کر سکیں، نو وریز، اللہ تعالیٰ آپ کے ایفرٹ دیکھ رہے ہیں. اور اگر آپ کو لگے کہ کوئی کمی رہ گئی ہے تو آپ اگلے کورس کو بھی جوائن کر لیں. سو یہ ہے اس بات کرنے کا مقصد. اینی ویز، مڈ کوئز کے ریویژن کی طرف چلتے ہیں. QC 1 بیچ نمبر 669. مسکرائیے اور خوشی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں. الفلاح منزل، اور یہاں میں اس ٹائم موجود ہوں کانفرنس ہال میں فلور نمبر 2 پر. جو فزیکل لوگ آتے ہیں ان کو آئیڈیا ہے اس کے اس بارے میں، اور آئی نو کہ آج ٹائم چینج ہوا ہے تو فزیکل ممبرز ابھی تک جو ہے وہ شریک نہیں ہو پائے، اور وہ آن لائن کلاس کا حصہ بنیں گے. اینی ویز، سو یہ ہمارا ویژن ہے الفلاح کا جو ہمیں پتہ ہونا چاہیے. اور یہ جو آسان اور تیز ترین کورس ہے، ہم جانتے ہیں کہ اس میں اشاروں کی مدد سے ہم اس طرح سے نماز، چند صورتیں، مختصر قرآن کی چند صورتیں اور چند اذکار سیکھ رہے ہیں. وہ ایکچولی گھما پھرا کر سب نماز سے ہی کنیکٹ ہو رہی ہوتی ہیں.
सिर्फ हम उनको समझते हैं उनकी मदद से कुरान के 50% से जायद अल्फाज हमें समझ आ जाते हैं। आप जरा देखें कि कितनी बेहतरीन बात है, कितनी बड़ी कामयाबी है। 20 आवर्स में ऐसा होता है, यानी 20 चैप्टर्स को हम सिर्फ 10 लेसन में पढ़ते हैं, क्योंकि हर फ्राइडे को हम 2 लेसन पढ़ रहे हैं। अब तक हमने 6 सेशंस ओनली किए हैं, तो कितने खुशकिस्मत हैं वो लोग जो 6 सेशंस में यहाँ थे फ्री फ्लाई, जो 6 सेशंस में ऑनलाइन मौजूद थे, या जिन्होंने एनीवेज किसी वजह से नहीं थे, रिकॉर्डिंग सुन ली, अटेंड कर लिया, होमवर्क कर लिया। अल्लाह सबके को जजाए खैर अता फरमाए और एफर्ट्स कबूल फरमाए इंशाल्लाह। और जिनका काम रहता है अभी भी वो करेंगे इंशाल्लाह। तो सबके लिए दुआ है, और सिर्फ आपके जो है वो अगर 6 सेशंस हो गए हैं, तो सिर्फ इस तरह से आपके 4 सेशंस बाकी बचते हैं ट्रूली, राइट? रिवीजन उससे अलावा है, यानी डेफिनेटली आज हम रिवीजन कर रहे हैं, वो इन 10 सेशंस के अलावा है। ओके, इस कोर्स को हम क्यों कर रहे हैं, ये पता होना QC 1 के हर स्टूडेंट को बहुत जरूरी है। पहला मकसद कि आपके लिए कुरान समझना आसान हो जाए, क्योंकि हमारा पहला एक्सक्यूज यही होता है कुरान ना समझने का, कि मुश्किल है, कैसे करेंगे। ये कोर्स आपको आसानी फराहम कर रहा है, तो उसका फायदा उठाइए। दूसरी बात, नमाज जो 5 बार दिन में फर्ज है, अल्लाह से मुलाकात करना, मीटिंग करना, अगर वो मीटिंग के टाइम में हमें बात ही समझ नहीं आ रही है, तो वो किस किस्म की मीटिंग है, राइट? तो नमाज को अंडरस्टैंड करना, इस काबिल होना इस कोर्स का एक मकसद है, ताकि अल्लाह से दुरुस्त मानों में ताल्लुक कायम हो, नमाज हमारे लिए इफेक्टिव हो, राइट? और खुशू खुजू और शोक पैदा हो, और डेफिनेटली इफेक्टिव तब होगी जब हमें बात समझ आएगी, तभी हम पूरी तरह इन्वॉल्व होंगे, और लेसन जो है वो हमारे लिए नमाज का जो भी होगा वो अंडरस्टैंडेबल होगा, तो वो हम पर हमारी तबीयत पे, जहनों पे, दिल पे असर करेगा और फायदा होगा, और अल्लाह से जो है वो कनेक्शन डेफिनेटली खुशू खुजू और शोक वाला पैदा होगा। फोर्थ नंबर पे कुरान के साथ ताल्लुक, जैसे बहुत सारे लोगों से एक ताल्लुक होता है, हमारा स्टूडेंट टीचर्स का ताल्लुक है, हम सब सिस्टर्स का ताल्लुक है एक कुरान की वजह से, हमारे हमारे पेरेंट्स से हमारा ताल्लुक होता है, बच्चों से, फैमिली मेंबर से, फ्रेंड से, हर चीज से कोई ना कोई कनेक्शन है। तो अल्लाह सुबहाना तआला की किताब से भी एक ताल्लुक बहुत जरूरी है, क्योंकि ये वो मैनुअल बुक है जो हमारी पैदाइश के साथ मकसद के तौर पर अल्लाह ने भेज दी, कि जिंदगी को समझो, इसके जरिए से तुमने जिंदगी गुजारनी है। और अगर हम उसी को ना समझे, इसका मतलब हम अपने मकसद तकलीफ को नहीं समझ रहे, सो ये बड़ी अफसोसनाक बात है। तो ये ताल्लुक बनाना इस कोर्स का एक मकसद है। फिफ्थ मकसद ये है कि हम नेक अमाल की तरफ आए, और इंशाल्लाह हम इसको शुरू कर रहे हैं और आगे बढ़ते हैं। और अरबी बोलचाल ये एक बोनस है, डोंट फील लाइक दैट कि इतना मुश्किल कोर्स है, इसमें 100 जुमले हमें रट्टा लगाना पड़ेगा, हमें सीखने पड़ेंगे, नहीं। आप जब ये कोर्स मुकम्मल करते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपको 100 जुमले साथ साथ याद हो जाते हैं, डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स के साथ साथ उनकी मदद से, ठीक है? So, ये आपको कॉन्सेप्ट्स कुछ नजर आ रहे हैं, और इसमें से हम अब तक इस बुक में सूरतुल फातिहा पढ़ चुके हैं और सूरतुल इखलास पढ़ चुके हैं। दूसरी साइड पर आए तो अजान, दुआ दुआ, बादुल वुजू, रुकू, सुजूद के जो अजकार हैं, अत्तहियातुलिल्लाही, क्या नाम है अत्तहियातुलिल्लाही का, जरा माइक ऑन करके कोई सिस्टर बताए मुझे, ये जो अत्तहियातुलिल्लाही है इसका नेम क्या होता है? शाहूद फिर से बताइए। शाहूद तशहुद, माशाल्लाह माशाल्लाह, सिस्टर्स बता रही है तशहुद। तो हमने ये भी पढ़ लिया है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद दुरूद इब्राहिम भी हमने समझ लिया है, रब्बना आतिना फिद दुनिया, नमाज के बाद की दुआएं समझ ली हैं हमने। तो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज के डायरेक्ट शुरू से आखिर तक हम मुकम्मल समझ चुके हैं, सिर्फ अब चंद सूरतें हैं, और कुछ एंड में कुछ इम्पोर्टेंट चंद मुख्तसर आयात हैं, जिनकी कुछ अलग फजाइल भी हैं, कुछ अहादीस हैं जिनके जरिए हम उनको समझेंगे, और वो बहुत ही आसान है, राइट? सो सना से जरा हम थोड़ी प्रैक्टिस शुरू करते हैं। सो आई जस्ट वॉन्ट कि एनी ऑफ यू, आप हैंड रेज करें, आप में से जो कोशिश करेगा सना का तर्जुमा करने की, ठीक है? हो सकता है, मुमकिन है कि आपकी मिस्टेक हो, क्योंकि अभी मिड क्विज नहीं हुआ, अभी आप असेसमेंट की तैयारी कर रहे हैं। आई नो दिस इज वेरी नॉर्मल, अगर कोई गलती करेगा तो वो, इसका मतलब है वो सीख रहा है, ठीक है? बट आपने कोशिश करनी है इसका तर्जमा करने की, फिर हम सही वाली स्लाइड देखेंगे और देखेंगे कि दुरुस्त तर्जमा क्या है। तो कौन आप में से करना चाहेगा, प्लीज हैंड रेज कीजिए, ऑनलाइन सिस्टर्स जी, नहीं सिस्टर्स जैनब ताहिर, आप करना चाह रही हैं तर्जमा? सिस्टर जैनब आपका माइक ऑन है, आप तर्जमा करना चाह रही हैं? नहीं, आई थिंक मिस्टेकली ऑन हुआ है। एनी अदर सिस्टर जो सना का तर्जमा करना चाहें, कोई भी स्टूडेंट्स क्लास में हैं जो उनमें से
आयमल हैं, आमना महबूब हैं, अनम रफीक माशाल्लाह, अनम शेख, और काफी लोग हैं माशाल्लाह। आयमल खालिद माशाल्लाह, शी इज देयर। सिस्टर आयमल प्लीज अपना माइक ऑन कीजिए और कोशिश करें जरा सना का तर्जमा करने की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी मैंने काफ़ी क्लासेस नहीं ली और मुझे शायद थोड़ी सी थोड़ी नहीं ज़्यादा मुश्किल हो, नो तो वरीज, लेकिन मैं पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ। जरूर माशाल्लाह। जी सिस्टर आमिर, आपकी आवाज नहीं आ रही है। सुभाना का पाक है तू, यहां से शुरू कीजिए इफ पॉसिबल फॉर यू। आई थिंक उनका कोई माइक का इशू है। सिस्टर मिनाहिल तौसीफ, आप पढ़ना चाहेंगी? जी मिनाहिल पढ़िए प्लीज। सुभानका पाक है तू ए अल्लाह, सुभानका पाक है तू अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व बिहम्दिका, और तारीफ है तेरे लिए अस्मुका तेरा नाम, व तआला और बुलंदो बाला है जदुका तेरी बुजुर्गी, वला इलाहा और नहीं कोई माबूद गैरुक तेरे सिवा। माशाल्लाह, अभी हम देख लेते हैं इसको। सिस्टर मिनाहिल, आपने बहुत बेहतरीन अंदाज में इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश की है माशाल्लाह। तो ये देख लीजिए, पाक है तू ए अल्लाह और तारीफ है तेरे लिए, और बरकत वाला है तेरा नाम, और बुलंदो वाला है तेरी बुजुर्गी, और नहीं कोई माबूद सिवाय तेरे। इनको अलग अलग टुकड़ों में हम समझ चुके हैं। डेफिनेटली बहुत डेप्थ में जाने के लिए आप वो, अगर आपको किसी पार्ट को मजीद समझना है तो आप एक्चुअल लेसन में जाके उसको समझेंगे, ठीक है? सो माशाल्लाह हमने एक नजर इस पर डाल ली है, अब हम आगे चलते हैं। सूरतुल फातिहा इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस कोर्स। यहाँ तक कि पहले 4 लेसन हमने सूरतुल फातिहा और तावुज के साथ मुकम्मल किए हैं। सो आप में से कौन कोशिश करेगा इसको तर्जमा करने की? हैंड रेज कीजिए प्लीज। अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर आयमल आप अवेलेबल? सिस्टर रुबीना रबनवाज आप करना चाह रही हैं? जी मैं करना चाह रही हूँ, लेकिन मेरा माइक ऑन हो चुका है आपका माइक। जी पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए जो तमाम आलम का रब है, अर सिस्टर एक एक रहमान लफ्ज का तर्जमा करना है, आई एम सो सॉरी, एक लफ्ज का तर्जमा कीजिए लफ्ज ब लफ्ज। अल्हम्दु तमाम तारीफें लिल्लाह अल्लाह के लिए, रब्बे रब आलमीन तमाम आलम का, अर्रहमान नहायत रहम करने वाला, अर्रहीम बार बार रहम करने वाला, अर्रहमान नहायत मेहरबान, अर्रहीम बार बार रहम करने वाला, मालिक मालिक है योम दिन अद्दीन बदले का, इया का सिर्फ तेरी नाबदो हम इबादत करते हैं, व इया का और सिर्फ तेरी नस्ताइन मदद मांगते हैं, ए देना हिदायत देना हिदायत दे, अस्सिरात सीधा मुस्तकीम रास्ता, सिरात रास्ता, अल्लजीना उन लोगों का जो अनहमता इनाम किया गया, अलाइहिम उन पर, गैरे ना गैरिल मगदूबे ना के गजब किया गया अलाइहिम उन पर, वा और ला नहीं दौलीन जो गुमराह हुए। माशाल्लाह सिस्टर, बहुत बेहतरीन एफर्ट है आपकी। आपने तर्जमा करने की कोशिश की है बड़े इम्पोर्टेंट हिस्से को। सो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, एक तो लफ्ज़ ब लफ्ज़ इनकी करेक्ट तरीके से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। बहुत अच्छा पढ़ा आपने, आप और भी प्रैक्टिस कीजिएगा। दूसरा ये कि इस पूरी सूरतुल फातिहा और तहव्वुज़ के साथ हमें 12 आदतें पता चल रही हैं कामयाब इंसान की, ठीक है? सो यहाँ मैं चाहूंगी कि मैं जो हिस्सा बोलूँ उससे सीखी हुई कामयाबी की आदत आपने माइक ऑन करके बोलनी है। एनी ऑफ यू कैन टेल, ठीक है? सो आप मुझे बताइए, आऊज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम से हमने कामयाब इंसान की कौन सी आदत सीखी? माइक ऑन करके बताइए। सेफ्टी फर्स्ट। सेफ्टी फर्स्ट, माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह ही कौन सी आदत सीखी हमने? हर काम में अल्लाह की मदद तलब करना। माशाल्लाह, हर काम में अल्लाह की, अल्लाह से, अल्लाह का नाम लेना,
आगाज के शुरू, किसी भी काम के शुरू में अल्लाह का नाम लेना, ठीक है, मदद का पॉइंट आगे आएगा। ओके, अर्रहमान रहीम जी, आदत नंबर 3 बताइए। कोशिश करें, अल्लाह ताला के बारे में हमेशा अच्छा और मुस्बत गुमान रखना, अच्छी वेरी सोच नाइस रखना। वेरी नाइस, क्योंकि इतनी बड़ी सिफात बताई जा रही है ना कि वो जोश रहम करने वाला है। रहमान, रहमान अल्लाह की रहमत की शिद्दत को बताता है, इंटेंसिटी, और रहीम बताता है तसलसल को, कंटिन्यूटी, राइट। तो इस इतनी बड़ी सिफात है, यानी जब अल्लाह हम पर इतना रहम करने वाला है बहुत ज्यादा और मुसलसल, तो फिर भी अगर हम नेगेटिव गुमान कर रहे हों, अल्लाह से शिकायतें रखकर बैठे हों दिल में, तो ये बड़ी बुरी बात है। इसलिए ये सिखाया जा रहा है यहाँ पर, हमें ये आदत पता चलती है, बनानी चाहिए कि हमेशा अल्लाह के बारे में पॉजिटिव गुमान रखें, ठीक है, यही अल्लाह का हक है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह, इसकी आदत बताएं कौन सी बन रही है। शुक्र करना हमेशा। हमेशा अल्लाह की तारीफ और शुक्र करना, माशाल्लाह बेहतरीन। रब्बिल आलमीन, ये बताइए, जो तमाम जहानों का मालिक है, जो ठीक है, लेकिन इसे आदत कौन सी सीख रहे हैं बेटे यूसुफ जी। रब्बिल आलमीन, इससे ये आदत सीख रहे हैं हम कि हमें इल्म हासिल करने पे फोकस करना चाहिए, कायनात का इल्म, जितना इल्म हासिल करेंगे ना तो दिल से तारीफ निकलेगी, जहानों का इल्म हासिल करना चाहिए। एनीवेज, अर्रहमान रहीम, यहां से हम कौन सी आदत सीख रहे हैं, रहम करना, माशाल्लाह। जी, अल्लाह मेहरबान है और बार बार जी, हम तो पे रहम इससे करते हैं। इससे कामयाब आदत ये पता चली कि हमें दूसरों के साथ रहम करना चाहिए, दूसरों पर काइंड होना चाहिए ताकि हम पर भी रहम किया जाए। हम चाहते हैं अल्लाह ताला हमारे साथ रहम का मामला फरमाए, तो हमें भी अपनी आदत में ये चीज लानी चाहिए, ठीक है। मालिक यौमिद्दीन से कौन सी आदत पता चल रही है। आखरत को याद रखना और अपने दिन को प्लान करके उसके मुताबिक गुजारना। गुड, यानी हर काम को कयामत के दिन को जहन में रख कर अंजाम देना एहतियात से, दैट्स राइट, माशाल्लाह। आगे बढ़ते हैं, इय्याका नअबुदु, इससे कौन सी आदत हम अपनाएंगे। हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करते, उसको याद करेंगे, किसी और को शरीक नहीं करेंगे। हर काम से पहले शरीक इबादत की करना, नियत तो वो तो एक करना, डिटेल हो जाती है, ठीक है, फाइन है फाइन है, मुख्तसर हर काम मुख्तसर। से पहले इबादत की नियत करना। हाँ, मतलब अपनी अल्लाह ही की ही इबादत करना। और एनीवेज आगे चलते हैं, और वह इय्याका नस्ताईन, राइट, हर चीज में अल्लाह की मदद मदद तलब करना, हर चीज में अल्लाह की मदद मांगना, माशाल्लाह। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, बिल्कुल अल्लाह से हिदायत की दुआ है ये बेहतरीन। सिरातल लदीना अनानता अलैहिम, हमें अच्छे हमेशा अच्छे लोगों लोगों की की पैरवी पैरवी करनी कीजिए, हमेशा अच्छे लोगों की चाहिए। पैरवी करना, अच्छे लोगों को रोल मॉडल बनाना। असल हमारे रोल मॉडल तो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, कुछ भी होने चाहिए, लेकिन दुनिया में भी अगर कोई रोल मॉडल हम बनाए तो फिर अच्छे लोगों को बनाए, ठीक है। गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालिन, बुरे लोगों मर्दों से को हमेशा हमेशा दूर रहना। दूर रहना। माशाल्लाह माशाल्लाह, मैं देख रही हूँ इतने लोग इतना अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं, और 12 आदात हमने पढ़ी हैं। अब आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अपने माइक्स को अभी बंद कर लीजिए, ठीक है, माशाल्लाह, अल्लाह आप सबको जजाए खैर अता फरमाए। आगे बढ़ते हैं, हम माइक्स बंद कर लीजिए जल्दी से, ताकि कोई भी डिस्टर्ब ना हो हमारी बात। जब मैं कहती हूँ कि माइक बंद कर लें तो प्लीज सबको बंद कर दो, जितने लोगों के माइक्स ऑन है वहां से शोर आ रहा है, प्लीज अपने माइक्स बंद रखिए, बिला जरूरत ऑन ना करें। आपकी क्लास, आपके माइक से शोर आने की वजह से पूरी क्लास डिस्टर्ब होती है, ठीक है, तो जब आपसे कहा जाए तो माइक ऑन करें। सिस्टर ज़ैनब ताहिर, आपका माइक कंटिन्यूअसली ऑन है, प्लीज इसको ऑफ कर दें ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो, आप इस चीज का ख्याल रखिए। ज़ैनब ताहिर सिस्टर, आई होप आप मुझे सुन रही हैं। ओके, अजान का खुलासा, ये क्या है, हम इसको ज़हन में रखते हैं। अजान का खुलासा यहाँ मेंशन है कि अल्लाह ताला की तरफ से मखसूस वक्तों में, मखसूस औकात में, मुलाकात और कामयाबी के लिए दावत और ऐलान, ठीक है। तो दावत डेफिनेटली अल्लाह की तरफ दावत है, और ऐलान क्या है, यानी कि इस चीज़ का ऐलान कि अपने सारे काम छोड़ कर, तो जो तुम दुनिया में कर रहे हो अल्लाह की तरफ आ जाओ, ठीक है, तो ये है दरअसल। और राइट, आगे बढ़ते हैं हम। सिस्टर बिंतेजिया, आप क्लास में मौजूद हैं, प्लीज मुझे बताइए माइक ऑन करके अगर आप हैं। एनीवेज, हम आगे बढ़ते हैं।
अजान इस वक्त हमारे सामने है, आप में से कौन कोशिश करेगा अजान को ट्रांसलेट करने की, बट एक एक लफ्ज का तर्जमा करना होगा। जी हैंड रेज कीजिए जो कोशिश करना चाहता है, गलती होगी तो वो बिल्कुल नॉर्मल बात है क्योंकि अभी हम सीख रहे हैं। सिस्टर आयमल खालिद माइक ऑन कर लें। जी सिस्टर, अल्लाह हू अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, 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 अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन के ला नहीं है, इलाहा कोई माबूद, इल्ला सवाए अल्लाह अल्लाह के, अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह रसूल अल्लाह के रसूल हैं, हय्या अल आओ तरफ सला नमाज की, हय्या अल आओ तरफ फलाह कामयाबी की, अल्लाह हू अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह हू अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, ला इलाहा अल्लाह के सिवा कोई माबूद, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। माशाल्लाह, वेरी गुड एफर्ट। ला का मतलब है नहीं, इलाहा कोई माबूद, इल्ला सिवाय अल्लाहु अल्लाह के। इट्स वेरी क्लियर, ठीक है। इस तरीके से एक एक लफ्ज समझना जरूरी है। फजर की अजान का तर्जमा कौन कर रहा है? मिनाहिल तौसीफ माइक ऑन करे, और इसमें देर नहीं करनी है प्लीज। मिनाहिल तौसीफ जल्दी से, आपने हैंड रेज किया हुआ था, आप हैंड रेज तब करें जब आप एक्टिव हो माइक ऑन करने के लिए प्लीज। मिनाहिल कहाँ है? मिनाहिल माइक ऑन कर लो बेटे। जी सलातो नमाज खैरुन बेहतर है, मिन से नौम नींद, नींद, दैट्स नमाज राइट। ये नींद देखें से सिस्टर बेहतर है। मिनाहिल ने तर्जमा बिल्कुल दुरुस्त बताया है, नमाज बेहतर है नींद से, नमाज नींद से बेहतर है। फजर की अजान में ये इजाफी कलिमात जो कलिमा बोला जाता है मुअज्जिन साहब की तरफ से, ये वो है इकामत के वक्त कद कामत सलाह हमने पढ़ा है, कौन तर्जमा करेगा इसका? जी मैं करूं, जी सिस्टर रुबीना। कद पस कामत कायम करो असलात नमाज। चलें देख लेते हैं क्या तर्जमा है। ये देखिए सिस्टर, बहुत जरूरी है तर्जमे को आप, मैं तो ये कहूंगी एज इट इज करें। समहाउ ये होता है ना, हम कुछ चीजें पढ़ रहे होते हैं स्कूल में यूनिवर्सिटी कॉलेज में भी, तो हम कहते हैं अपने लफ्जों में बयान कर दिया तो ठीक है। एक बात याद रखिएगा कुरान और हदीस को, कि जब खासतौर पर तर्जमे की बात हो उसमें आप कोशिश करें कि जरा सी भी तब्दीली ना हो, क्योंकि हमारी समझ और इल्म इतना नहीं है, थोड़ी सी तब्दीली से भी जो है ना वो कंटेंट, उसके मफाहिम बदल जाते हैं। तो इसको आप एज इट इज याद करें जब लफ्जी तर्जमे की बात हो प्लीज, ठीक है। तो कद का मतलब है अलबत्ता या श्योरली, ऑलरेडी, ठीक है। कामत खड़ी हो गई, अस्सलात नमाज, ठीक है। तो जब सॉरी अजान कही जाती है, अजान तब कही जाती है जब हम बाहर अपने कामों में बिजी होते हैं और अजान आवाज सुनते हैं, तो वो बाहर के सब लोगों के लिए ऐलान होता है कि तुम अल्लाह से मुलाकात के लिए आ जाओ, तुम अपनी कामयाबी हासिल करने के लिए आ जाओ, नमाज के लिए आ जाओ। और इकामत उन लोगों के लिए ऐलान होता है नमाज की तरफ जो मस्जिद में आ चुके हैं और अब इमाम साहब ने उन्हें गैदर करना है कि अब यहाँ आ जाएं क्योंकि नमाज शुरू हो रही है, ठीक है। तो ये है इकामत। आगे बढ़ते हैं, वुजू से पहले और बाद के अज़कार, बिस्मिल्लाह ही नाम से अल्लाह के, ये हम सब जानते हैं। वुजू के बाद की दुआ कौन ट्रांसलेट कर रहा है? जल्दी से हैंड रेज कर लें। जैनब ताहिर माइक ऑन कर लें। जी जैनब ताहिर, कैन यू प्लीज टर्न ऑन योर माइक। सिस्टर आप तर्जमा नहीं कर रही हैं, शुरू करिए। अशहादु मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के ला नहीं है, इल्ला कोई माबूद, इलाहा कोई माबूद, इल्ला सवाए अल्लाह अल्लाह के, वाहदा हो वो अकेला है, ला शरीका नहीं कोई शरीक, ला हो उसका या उसके लिए, वह अशहादु और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु उसके बंदे व रसूलु माशाल्लाह, और उसके रसूल हैं। बहुत बेहतरीन ट्रांसलेशन, और देखें आपने इसको कर दिखाया। अभी वुजू के बाद की दुआ का एक हिस्सा रहता है, आइए हम उसको देख लेते हैं। तो ये आपके सामने आ चुका है, अब कौन सी सिस्टर तर्जमा करेंगी? जी कोई और सिस्टर अब माइक ऑन करें जल्दी से।
जो इसको कोशिश करेंगी ट्रांसलेशन करने की। ओके माशाल्लाह। एक सिस्टर हैं और उनका नाम बिल्कुल यहाँ रीनेम नहीं हुआ, ALCATEQIPQI, आई डोंट नो। उनका हैंड भी अभी रेज हुआ था, आई डोंट नो। चलें, मैम हुरिया एंड सीरत, माशाल्लाह। हुरिया एंड सीरत माइक ऑन करके तर्जमा कीजिए, आप में से कोई एक। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह अजालनी अच्छी बंदे मुझे बना बना दे, मुझे मिनत तवाबीन खूब तौबा करने वालों में से, वजालनी और बना दे मुझे मिनत मिनल मुतता मुतहरीन पाक साफ रहने वालों में से। माशाल्लाह, दैट्स ग्रेट। तो देखिए अभी रिवाइज करने से आपके जहन में ये रह जाएगा और आपको मिड क्विज के लिए ज्यादा अच्छा याद हो जाएगा, ठीक है? तो बहुत बेहतरीन सिस्टर जो है वो हमें तर्जमा करके बता रही थी। रुकू की तस्बीह आ गई है, सुभान रब्बियल अजीम जी। ये मरियम एसन, फिजा शाहिद और मिनाहिल, ये एक ही नंबर से इन्होंने ज्वाइन किया हुआ, 3 मेंबर्स ने। प्लीज माइक ऑन करें। जी सिस्टर्स, जी जी तर्जमा कीजिए प्लीज। इज इट पॉसिबल फॉर यू? आपका हैंड रेज है, आप रुकू की का तर्जमा कर सकती हैं। चले फरमा। सुभाना पाक है ठीक रबी, मेरा रब, है वाला सिस्टर मरियम, क्या आप मेरा। बता सकती हैं कि रुकू के वक्त में कौन सी 4 बातें हम ज़हन में रखते हैं? कोशिश कीजिए। मेरा रब पाक है हर ऐब और नुक्स से, वो रब है और वो अजीम अजमत वाला है, अल्लाह सबकी सुनता है। नहीं, पहले 3 पॉइंट तो ठीक है, फोर्थ कौन सा है? ये यहाँ छुपा हुआ है, आप एरो देख रही हैं, मैं आपको गाइड कर रही हूँ। यस इसके मानी में छुपा हुआ है, रब्बी रबी अपनायत, हम रबी कहते हैं मेरा है, रब यस है, ठीक है। माशाल्लाह मेरा रब, वो माशाल्लाह, मेरा बिल्कुल, रब है। आपने 3 पॉइंट्स तो बिल्कुल ठीक बताए। माशाल्लाह, सुभाना पाक है रब्बी, रब रब है, पालने वाला है, रब्बी मेरा रब है, मेरा रब अजीम है। अजमत वाला है, सुभान अल्लाह। तो ये 4 बातें ज़हन में रखते हुए हम रुकू हमें अदा करना होता है जी। तो रुकू से उठते वक्त की दुआ कौन ट्रांसलेट कर रहा है? ओके मिनाहिल तौसीफ, माइक ऑन करें। सामिया सुन ली, अल्लाह ने लिमन उसकी जिसने हमदहू तारीफ की इसकी हमदहू। ठीक है, ओके आगे बढ़ते हैं। चलिए ये स्मॉल स्टेटमेंट है, ये मैं बताती हूँ फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। रब्बना वलकल हम्द, ठीक है। सो ए हमारे रब, व और ला लिए का तेरे, तेरे ही लिए, अलहम्द तमाम किस्म की हर किस्म की तारीफ है, शुक्र है। और फिर ये वो दुआ है जो हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूटीन थी कि वो और भी ज्यादा तारीफ करने के लिए अदा करते थे। इसको कौन प्रैक्टिस करेगा? कोशिश करेंगे आप जी। माशाल्लाह कुछ सिस्टर्स कॉन्टिन्यूसली एक्टिव हैं क्लास में। जैनब ताहिर आप बताइए, कोशिश करें। जैनब ताहिर, जैनब ताहिर इज नॉट देयर, हु हैज टर्न हिज माइक। मीन आप प्लीज, आसमानों के बनने बराबर, वामिन अर्ज़ी और जमीन के बढ़ने के बराबर, वामिल आ और बर कर जो बैनहुमा इनके दरमियान में, वामिन आ और बढ़ कर माँ, वो तमाम चीजें जो शीता तो चाहे मीन शेई इन किसी चीज में से बाद आ इसके बाद। बाद इसके बाद, दैट्स राइट माशाल्लाह। आसमानों के भरने के बराबर और जमीन के भरने के बराबर, और भरकर जो इन दोनों के दरमियान है, यानी जमीन आसमान के दरमियान, और भरकर वो तमाम चीजें जो तू चाहे, हमारे नबी अल्लाह ताला से ये फरमा रहे हैं।
मिन शयिन किसी चीज से, बादुन बादु या बाद इसके बाद, यानी अल्लाह जमीन और आसमान के दरमियान जो कुछ है उसको भर दिया जाए, इससे भी ज्यादा मैं आपकी तारीफ करना चाहता हूँ, यानी इसके अलावा जो कुछ आप चाहें उसको भी भर दें, ठीक है? तो इतनी तारीफ मैं आपकी करना चाहता हूँ, सुबहान अल्लाह, यानी अनलिमिटेड अल्लाह ताला की तारीफ और शुक्र अदा करना चाहते हैं हमारे नबी। सुबहाना पाक है रबिया, मेरा रब अल आला, आप बुलंदो बाला, आलीशान, राइट, सबसे बुलंद। तो यहाँ आपको चार बातें याद रखनी होती है कि पाक है, रब है, मेरा रब है, नायक का एहसास, और इस बात, ये बात के वो सबसे बुलंद है, और मैं इस वक्त सजदे में हूँ, इतनी पस्त हालत में हूँ, और वो सबसे बुलंद है। तो ये एहसास रखते हुए मैं पढ़ना होता है। तशहुद का तर्जमा कौन सी सिस्टर करना चाहेंगी? जी जनाब, बाकी लोग भी, सब लोग ट्राई करें, कहीं कहीं एफर्ट करें। हुरिया एंड सीरत माइक ऑन करें, और एक सिस्टर, आप में से कोई एक सिस्टर ट्रांसलेट करने की कोशिश करें। जी अत्तहियातु सभी कौली इबादतें लिल्लाही अल्लाह ही के लिए हैं, वसलावातु और सभी बदनी इबादतें, वतय्यिबातु और सभी माली इबादतें, अस्सलामु अलैका सलाम हो आप सलाम पर, सलामती हो आप पर, अय्युहन्नबीयु ए नबी, वरहमतुल्लाही वबरकातुहु और अल्लाह की रहमतें हों और उसकी बरकतें हों, अस्सलामु अलैना व अला अस्सलामु अलैना सलामती हो आप हम पर, व अला इबादिल्लाहि सालिहीन और अल्लाह के नेक बंदों पर। माशाल्लाह। बस सिस्टर आपने ये याद रखना है, जब आप कहेंगी व रहमतुल्लाही व रहमतुल्लाही, तो यहाँ रहमते नहीं कहना, रहमत कहना है, एक रहमत की बात हो रही है, ठीक है? लेकिन बरकात क्योंकि जमा है तो यहाँ बरकतें कहेंगे, यानी रहमत एक और बरकतें यहाँ पर जमा है, ठीक है? माशाल्लाह आपने बहुत अच्छी अच्छे से इसको ट्रांसलेट किया। यहाँ आप देख सकती हैं अल्लाह की रहमत, रहमतें नहीं है, ठीक है ना? ओके, आप बहुत अच्छा प्रैक्टिस कर रहे हो। ये इससे रेलिवेंट, हमने भी वुजू के बाद की दुआ पढ़ी है, फिर हमने अजान में ये स्टेटमेंट्स इस तरह की पढ़ी हैं, तो हमें ये सब आता है, यू नो, हमने अभी इसको प्रैक्टिस किया है अल्हम्दुलिल्लाह। और तशहुद के आखिरी हिस्से में भी फरमाया जाता है कि मैं गवाही देता हूँ कि नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। दुरूद इब्राहिमी का पहला हिस्सा जो सल्ली सल्लैता के साथ है, कौन प्रैक्टिस करना चाहता है? जल्दी से हैंड रेज कर लें जनाब। यहाँ माशाल्लाह मरी बैसन का माइक ऑन हैंड रेज है, आयमल का हैंड रेज है, रुबीना रबनवाज का माइक ऑन है लेकिन हैंड रेज नहीं है। प्लीज हैंड रेज क्या करें जो बताना चाहते हैं। अच्छा जी, मरियम हसन, फिजा, आप में से कोई बताना चाहता है तो माइक ऑन कर जी ले प्लीज। मैं करती हूँ। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, सली दुरूद रहमत भेज अला मोहम्मदिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला और ऊपर आली मोहम्मदिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, कमा जैसे सलीता भेजी रहमत तूने अला इब्राहिमा इब्राहिम अलैहि सलाम पर, व अला और ऊपर आली इब्राहिमा इब्राहिम अलैहि सलाम की आल पर, इन्नका बेशक तू है हमीदुम तारीफ के काबिल मजीद बुजुर्गी वाला। माशाल्लाह अल्लाहुम्मा माशाल्लाह, आगे चलते हैं, ये देखें ये तर्जमा है। सिस्टर यहाँ सिर्फ दो लफ्जों के मानी बता दें, एक तो बारिक और एक बारकता। जी बारिक बरकत अता फरमा, बारकता तूने बरकत अता की। माशाल्लाह, और बाकी सब वर्ड्स वही हैं माशाल्लाह। सिस्टर मरियम, ग्रेट जॉब माशाल्लाह। नमाज के बाद की दुआ मैं इसको पढ़ लेती हूँ, आगे ग्रामर में काफी हिस्सा है आपकी पार्टिसिपेशन के लिए, ठीक है? रब्बना, ए हमारे रब, आतीना दे हमें, अता कर हमें, फिर दुनिया दुनिया में, हसनतन भलाई, वफी और में, अल आखिरा अल आखिरती आखिरत, हसना भलाई, वकीना और बचा हमें, अजाबा अजाब से, अन्नार आग के, यानी जहन्नुम की आग से, ठीक है? सो ये ट्रांसलेशन हमें पता है कि दुनिया की भलाई हम अल्लाह से मांग रहे हैं, आखिरत की खैर भलाई मांग रहे हैं, और आग के अजाब से बचने की दुआ मांग रहे हैं। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। हर नमाज के बाद इसको
आदत बनाना चाहिए। इतनी बेहतरीन दुआ है जिसमें हमारी सारी दुआएं आ जाती हैं, तो कभी भी इस मौके को हमें मिस नहीं करना इंशाल्लाह। और इसके साथ एक और दुआ हमारे नबी ने ताकीद फरमाई थी ना कि इसको पढ़ा जाए, तो वो क्या है, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह आईनी, मदद कर मेरी, आला जिक्री का, तेरा जिक्र करने पर या तुझे याद करने पर, व शुक्री का और तेरा शुक्र करने पर, व हुस्न इबादती का और तेरी बेहतरीन इबादत करने पर, राइट। तो ये इसका तर्जुमा है। और अब हमारा कुरानिक पोर्शन का लास्ट हिस्सा सूरतुल इखलास। तो कौन हिम्मत करेगा यहाँ, माशाल्लाह द ब्रेव पर्सन ऑफ दिस क्लास, जो सूरह इखलास को तर्जमा करेगा। जी माशाल्लाह सब बहुत ब्रेव हैं और पार्टिसिपेट करते हैं क्लास में, एक्टिव होते हैं, यही बड़ी बात है। तो कौन सूरह इखलास को तर्जमा करने की कोशिश करेगा? जी बाकी लोगों को भी ज्वाइन कहना चाहिए या नहीं है करना चाहिए? आयमल आप करना चाह रहे हो? जी कर लें प्लीज। कुल कह दीजिए, हुआ वो अल्लाह अल्लाह अहदुन एक है, अल्लाह अल्लाह समदु बेनियाज, लम राइट यलिद लम नहीं यलिद उसने पैदा किया, वलम वा और लम नहीं यूलद वो जना गया, या वो पैदा वलम किया, यकुन ठीक है। या वो पैदा किया जी, वलम यकुन वलम यकुन लहू वा और लम नहीं यकुन है और नहीं है लहू लिए हु इसके, कफू कुफुवन हमसर अहद कोई। ओके माशाल्लाह, वेरी गुड एफर्ट, बहुत सोचकर और तसल्ली से सिस्टर आयमल ने तर्जमा किया है। सिस्टर बस ये ध्यान में रखिए, लहू का मतलब है उसके लिए या उसका, ठीक है। और एक और बात यहाँ पर ध्यान में रखनी जरूरी है, वो ये कि अहद दो बार आ रहा है, तो जब कभी अहद जिक्र होता है अल्लाह सुबहान तआला के लिए, तो हमेशा एक के मानों में इसका इसको लिया जाता है, एक इसका तर्जमा होता है, अकेला एक, ठीक है। और जब अहद किसी और के लिए आता है या निगेट करने के लिए, किसी जुमले में कोई नफी की जा रही है कि ये नहीं हुआ, ये नहीं हो रहा, इस तरह के मानों में आता है, तो इसका मतलब हो जाता है कोई। तो ये बात ज़हन में रखनी है कि अहद एक ही सूरह में दो जगहों पर आ रहा है, लेकिन दोनों का तर्जमा तब्दील है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। और बाकी माशाल्लाह यू डिड वेरी गुड जॉब। चैट बॉक्स में जरा मुझे बताइए, असमद जो हम बेनियाज कहते हैं, इसका मतलब क्या है? मुख्तसर स्टेटमेंट में आपको बताया गया था असमद यानी बेनियाज, तो बेनियाज है अल्लाह, इससे क्या मुराद है? शॉर्टली बताएंगे आप लोग चैट बॉक्स में मुझे। जी अल्लाह ताला हम सब अल्लाह ताला के मोहताज हैं, अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं है। जी ठीक है माशाल्लाह, सिस्टर अनम शेख ने चैट बॉक्स में बताया है, वो किसी का मोहताज नहीं, हम उसके मोहताज हैं, हम सब उसके मोहताज हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, सम अदर सिस्टर्स आर ऑल्सो टेलिंग। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, और बाकी आप डेफिनेटली डिटेल में पढ़ चुके हैं। सो ये चार चीजें हैं जिसमें हम अल्लाह की वहदानियत का ऐलान करते हैं, उसकी ज़ात में कोई शरीक नहीं हो सकता, उसकी सिफात में, उसके हुकूक में और उसके इख्तियारात में, ठीक है। सो अल्हम्दुलिल्लाह ग्रामर की तरफ आते हैं, तो तीन गहरी सांस लेते हैं हम, और 20 सेकेंड्स जरा नजरें स्क्रीन से हटा लें ताकि थोड़ा जहन फ्रेश हो जाए, आईज को बंद कर लें, थोड़ा फ्रेश फील करें, तीन गहरी सांस लें, पानी भी है, और ऑलमोस्ट 20 to 30 सेकेंड्स के बाद वापस आती हूँ और हम ग्रामर करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बाकी सिस्टर्स आई होप आप लोग वापस आ चुके हैं, और अभी हमारी ब्रेक इतनी नन्ही मुन्नी सी ब्रेक थी कि
क्योंकि बहुत बड़ी क्लास तो है नहीं, ओनली 1 घंटे में ही हम इंशाल्लाह चीज़ों पे एक नज़र डाल रहे हैं, और बाकी टीम वर्क का ग्रुप मौजूद है, आप उसमें प्रैक्टिस करते रहेंगे, और वी आर हियर टू गाइड यू। आप क्वेश्चन कर सकते हैं किसी भी चीज़ के हवाले से, होमवर्क मुकम्मल करते हुए, क्योंकि होमवर्क ओपन बुक होमवर्क है, आप उसमें अपनी स्लाइड से ढूंढ सकते हैं जवाब। आपको बहुत मुश्किल लग रहा है, स्लाइड में कहीं नहीं मिल रहा, रिकॉर्डिंग में भी आप कंफ्यूज हैं, तो आप पूछ भी सकते हैं। तो होमवर्क मुकम्मल करना जरूरी है, चाहे आप कहीं से भी उसका जवाब हासिल कर रहे हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इसका जवाब ये है, ठीक है? तो उसको मुकम्मल करने में तो कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, और जब वो मुकम्मल करेंगे तो मिड क्विज की तैयारी अच्छी हो जाएगी, ठीक है? सो अल्हम्दुलिल्लाह। सो अगले 20 मिनट्स में हम कोशिश करते हैं कि हम ग्रामर के जो कॉन्सेप्ट हैं उन पे एक नजर डाल लें, और उसके बाद फिर हमारे पास पूरा वीक होगा, वीक से भी ज्यादा, क्योंकि इंशाल्लाह कमिंग संडे को डिसाइड हुआ है कि हम मिड क्विज करेंगे, लेकिन जरूरी है कि आप फ्राइडे की क्लास को कंडक्ट करें, ये बहुत सॉरी ज्वाइन करें, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि फ्राइडे को हम अपनी रूटीन के मुताबिक 12 और 13 लेसन पढ़ाएंगे, ठीक है? लेकिन आप सबकी, वैसे तो प्लान ये बन रहा था कि हम थर्सडे को क्विज रखते हैं, लेकिन संडे को क्योंकि ज्यादा लोग अवेलेबल होते हैं, तो फिर हमने सोचा चलें 2 दिन और एक्स्ट्रा मिल जाएं, तो संडे को आपका 11 चैप्टर्स का क्विज होगा, लेकिन फ्राइडे को 12 13 चैप्टर्स जरूर होंगे, और 12 13 चैप्टर्स दोनों बड़े इंपॉर्टेंट हैं, और उसमें हमारे काम की बातें हैं जो हमें अपनी लाइफ में रिक्वायर्ड भी होती हैं बहुत ज्यादा। इनशाला हम उसके बारे में बाद में बात करेंगे। वापिस आते हैं मिड क्विज रिविजन ग्रामर की तरफ। टीपीआई टोटल फिजिकल इंटरेक्शन के जरिए 11 चैप्टर्स में हमने बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखे हैं, जिनको हमने कान से तवज्जो से सुना है, आंखों से ध्यान से देखा है, स्लाइड्स पर, बुक्स पर, वर्कबुक पर, ऑनलाइन होमवर्क्स में, हमें जो भी बताया गया, दिखाया गया, लिखकर सोचा है, जहन को इस्तेमाल किया है, बोल बोलकर प्रैक्टिस की है, हाथों के इशारों से प्रैक्टिस की है, दिल से अल्लाह की मोहब्बत के साथ हमने सीखे, कोई जबरदस्ती नहीं की किसी ने हमें हम पर, और सबने मिलकर सीखा, एक दूसरे के हेल्प आउट किया है, मोटिवेट किया है, ठीक है? सो इसलिए हमारे लिए मुमकिन हुआ कि हम इन कॉन्सेप्ट्स को सीखें, और बहुत आसानी से हमने इतने कॉन्सेप्ट्स मुकम्मल किए हैं। तो क्या प्रैक्टिस है इसमें, जरा सब लोग बोलिए, फर्स्ट पार्ट, सुनिए, देखिए, सोचिए, सोचिए, बोलिए, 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 बताइए, दिल से बताइए, मिल दिल से, दिल मिल से, दिल मिलकर कीजिए। तो ये सीक्वेंस ध्यान में रखिए, ये भी इसकी भी जरूरत होती है, ठीक है? तो अल्हम्दुलिल्लाह, से, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से और मिलकर। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से मिलकर, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने आपको बताया था कि कुरान के तकरीबन 78,000 अल्फाज होते हैं, जिनमें से जो इस्म होते हैं वो अल्फाज जो कोई नाम बता रहे हैं या कोई सिफत बता रहे हैं, किसी की खूबी खामी इसमें आ जाती है। फेल वो सब लफ्ज होते हैं जो जिसमें कोई काम मालूम हो रहा हो और उस काम का जमाना भी पता चल रहा हो कि किसी किस वक्त में ये काम हुआ है, मतलब कहीं ना कहीं ये चीज भी महसूस हो रही होती है उसमें, ठीक है? और काम करने वाला भी उसमें छुपा होता है, जाहिर है। हर्फ वो लफ्ज होते हैं कुरान के जो जुमला बनाने के लिए इस्म और फेल को जोड़ने का, कनेक्ट करने का काम करते हैं, ताकि जुमला मुकम्मल हो और सही माना माने जो है वो हमें दे सके। और हर्फ की एक और तारीफ ये भी है कि कुरान में इस्म और फेल के अलावा जितने लफ्ज हैं वो सब हर्फ हैं। तो देखिए कितनी आसान डेफिनेशन थी। इस्म के लिए ये कुछ पॉइंट्स यहाँ लिखे भी हुए हैं, ये कुछ हिंट्स हैं। तो बहुत ज्यादा लफ्ज कुरान में नहीं, हमेशा नहीं, लेकिन बहुत दफा इनकी पहचान से हमें पता चल जाता है। शुरू में अलिफ लाम हो तो वो इसम होता है, आखिर में दो पेश, दो जबर, दो जीरो तो इसम होता है, आखिर में वाउ नून या नून अलिफ्ता हो या गोलता हो तो अक्सर वो इसम होता है। तो ये ज्यादातर ऐसा होता है, तो इससे भी हमें हेल्प मिलती है। एनीवेज, अब हम इन तीनों को थोड़ा थोड़ा किसी ना किसी फॉर्म में सीखेंगे। सो इसम का में अगर हम जाते हैं, यानी नाम और सिफत, तो उसमें एक पहला हिस्सा जो हमने सीखा था वो एक टेबल था, 6 अल्फाज का टेबल, जो कुरान में 1295 बार आया है, राइट? ये आपसे क्विज में नहीं पूछा जाएगा कि कितनी बार आया, ये सिर्फ आपको मोटिवेट करने के लिए बताया जा रहा है, ताकि आपको अपनी अचीवमेंट का एहसास हो कि आपने कितना कुछ अचीव कर लिया, ठीक है? सो इस टेबल का नाम मैंने आपको आपकी नॉलेज के लिए बता दिया था, वो है डिटैच प्रोनाउन, यानी जमायर मुनफसिला। वैसे तो ये इसम है, तो इसको जमायर या जमीर क्यों कहते हैं, ये इसम जमीर है, यानी असमाए जमायर आप कह सकते हैं, ऐसे असमाए हैं जो जमायर हैं, यानी जैसे हम कहते हैं नाउन से प्रोनाउन बनते हैं इंग्लिश में, नाम की जगह इस्तेमाल होने वाले लफ्ज, यानी अली की हम बात करें तो फिर हम बार बार अली तो नहीं कहेंगे, वो कहेंगे, जैसे अभी यूसुफ है हमारी क्लास में, राइट? तो हम यूसुफ की बात अगर कर रहे हैं कि यूसुफ एक स्टूडेंट है, यूसुफ हर फिजिकल क्लास में प्रेजेंट होते हैं,
अब हम हर बार यूसुफ नहीं कहेंगे, एक दो बार कहकर फिर हम वो कहेंगे, वो ऐसा करते हैं, वो ऐसा करते हैं, राइट। और अगर सामने कोई होगा यूसुफ होंगे तो हम कहेंगे आप, राइट। अपने बारे में बात करेंगे तो कहेंगे मैं। तो ये मुख्तलिफ लफ्ज नाम की जगह इस्तेमाल होते हैं, इसलिए इनको प्रोनाउन कहते हैं इंग्लिश में, और उर्दू में जमीर कहते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया कि ये इसम कैसे हैं, ठीक है। सो ये टेबल बहुत ईजी है, मैं आपको प्रैक्टिस के लिए आगे मौका देती हूँ, ये मैं आपको समझा देती हूँ। आपको बताया गया था कि राइट हैंड मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है, एक शहादत की उंगली से इशारा हो रहा है वाहिद का, चार उंगलियों का इशारा है तो ये है जमा, राइट। और अगर मुजक्कर के लिए वाहिद सॉरी दायां हाथ है तो मोनस के लिए बाएं हाथ यानी लेफ्ट हैंड से इशारा होता है। राइट हैंड का इशारा राइट साइड पे होता है, लेफ्ट हैंड का इशारा लेफ्ट साइड पे होता है। इसको मिक्स अप क्रॉस नहीं करना है, ठीक है इंशाल्लाह। तो क्या इशारा होता है, हुआ। अब ये आपका हाथ यहाँ सीधा होना चाहिए। अभी मैं और भी ज्यादा इजी होकर इशारा कर सकती हूँ क्योंकि मैंने स्क्रीन में आपको कैमरे में दिखा रही हूँ, सो मैं इस तरह से कर रही हूँ। आपका हाथ बिल्कुल राइट साइड पे होगा, स्ट्रेट। आप इसको थोड़ा दूर भी इशारा कर सकते हैं, थोड़ा करीब भी, लेकिन स्ट्रेट होना चाहिए, पैरेलल टू द ग्राउंड, ठीक है। हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अम, तुम, आप सब, नहनु, हम सब। अब इसमें ये तीन बातें भी समझ आ रही है क्योंकि हम बात तीन ही तरह से कर सकते हैं, या तो किसी के बारे में बात करते हैं, हो सकता है वो शख्स मौजूद नहीं है जिसकी हम बात करें, या मौजूद है लेकिन थोड़ी दूर है, हम उससे मुखातिब नहीं है, उसको मालूम भी शायद नहीं है, तो वो थोड़ा दूर है तो हम कह रहे हैं वो, राइट, किसी के बारे में। या फिर हम किसी से बात करें, जैसे मैं आपसे बात कर रही हूँ, जिससे हम बात कर रहे होते हैं वो होता है, या हम खुद होते हैं, जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं थर्ड पर्सन, जो कोई और हो, सेकेंड पर्सन जिससे हम बात कर रहे हैं, तुम या आप, या आप सब, और फर्स्ट पर्सन मैं या हम सब। तो तीन अंदाज में ही बात होती है। और यहाँ एक बात ये भी इंपॉर्टेंट है कि हुआ और हम वाहिद जमा है, हुआ, हम, वो सब, लेकिन आखिरी चार लफ्ज जो है ये डायलॉग के फॉर्म में है, यानी आप, मैं, आप सब, हम सब। सो बस ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, क्योंकि ये पहला टेबल है इसलिए इतनी डिटेल आपको बताना पड़ी है, बाकी आपको मालूम तो सब है। इसी के आगे एक और टेबल जिसका नाम अटैच्ड प्रोनाउन है, और उर्दू में इसको जमायर मुत्तसिला कहते हैं, यानी ऐसे जमीर जिनके साथ कुछ मुत्तसिल करना है, ऐसे प्रोनाउन जिनके साथ कुछ अटैच करना पड़ेगा, कोई इस्म भी हो सकता है, हर्फ भी हो सकता है। सो वो कौन से है, हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। और याद रखिए कि हु और हम की जगह ही और हिम भी होता है, मुख्तलिफ जगहों पे तर्जमा सेम है उनका। अब इसके साथ ये जो टेल नजर आ रही है ना, इससे पता चल रहा है कि ये मुकम्मल लफ्ज नहीं है, मतलब यहाँ हमें कुछ अटैच तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ये इतने इंपॉर्टेंट हैं कि ये जो टुकड़े जैसे लफ्ज आपको लग रहे हैं, ये कुरान की तकरीबन हर लाइन में आते हैं, तो आप इनको अगर समझ लेंगे तो इतनी बड़ी कामयाबी है कि कुरान की हर लाइन से आप कोई ना कोई लफ्ज समझते हैं, तो कितनी बड़ी बात है ये, अल्हम्दुलिल्लाह, राइट। अरबी बोलचाल में सॉरी अरबी बोलचाल का आई थिंक मिस्टेकनली आ गया वहां, राइट। सो ये लफ्ज आप देख रहे हैं किताबन, ये एक इसम है, फेल है या हर्फ है, चैट बॉक्स में बताएं प्लीज, इसम है, फेल है या हर्फ है। इसम है, सिस्टर्स बता रही है, माशाल्लाह बहुत सारे लोग बता रहे हैं, अनम, यूसुफ, रुमाना, माशाल्लाह, ये इस्म है। तो इस्म में दो चीजें बताई थी, खास और आम इस्म। इस्म आम कब होगा, अब वो हो सकता है कि अपनी पोजीशन के हिसाब से आम हो, या हो सकता है वो जुमले में बात ऐसे की जा रही है कि आमतौर पर उसे पेश किया जा रहा है, या ग्रामर के हिसाब से हो सकता है, इस बहस में हम नहीं जाएंगे, लेकिन वो अपनी खासियत में आम इस्म है। कैसे, जब आप देखें पहचान के उसके आखिर में दो पेश, दो जबर या दो जेर आ जाए, किताबुन, किताबन, किताबिन, अब बुक हम इसको इंग्लिश में कहेंगे, एक किताब, तो ये आम इस्म होगा। अगर इसको खास करना है तो शुरू में अलिफ लाम लगा दें, और अलिफ लाम के आने से, क्योंकि आखिर में डबल हरकत नहीं पॉसिबल, इसलिए अलिफ लाम अगर लगेगा तो हमें एक हरकत रखनी पड़ेगी, एक को गायब करना पड़ेगा। सो बन जाएगा अलिफ लाम लगने से अल किताबू, ठीक है, फाइन। सो आगे बढ़ते हैं। इसी तरह मुजक्कर वाहिद से जमा बनाने का एक तरीका आपको बताया गया है इस कोर्स में अभी तक, और वो क्या है, वाव नून या यानून का इजाफा। अगर मुजक्कर वाहिद के आखिर में दो पेश है तो वाव नून लगाएं, मुस्लिमुन से मुस्लिमून बना दें, और अगर दो जबर और दो जेर है, मुस्लिमन, मुस्लिमिन, तो यानून लगा दें और मुस्लिमीन बना दें। लेकिन हर सूरत में आप देख रहे हैं आखिरी हर्फ पे जबर ही आ रहा है, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना, और सादगी के लिए आप पढ़ सकते हैं मुस्लिमून, मुस्लिमीन, मुस्लिमीन। तो ये बहुत ईजी है, ठीक है, राइट। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने अलिफ लाम लगाया, जब मुस्लिमुन के साथ जोड़ा तो फिर अल मुस्लिमु बन गया, है ना,
एनीवेज इसी तरह अल मुस्लिमूना, ये हमने कुछ हर लफ्ज पढ़े थे, इनके मानी हल का मतलब है क्या, आ का मतलब भी क्या है, मन कौन और माँ क्या, माँ के भी हमने ज्यादा मानी पढ़े हैं, क्या जो नहीं राइट, डिफरेंट मानी पढ़े हैं। एक आपको ये बात पढ़ाई गई थी पिछले लेसन में कि हुवा वाला जो टेबल पढ़ा है ना, हुवा हम अंता अना अंतुम नहनु, इसका मौनस होता है हिया, यानी वो एक औरत। सिंपल अगर हम मुजक्कर मौनस की बात करें तो हम कहेंगे हुआ हिया, वो एक मर्द वो एक औरत, ही शी, इंग्लिश ट्रांसलेशन इसकी ये होगी, ठीक है, दिस इज वेरी सिंपल। ओके, तो इसका मतलब डिटैच प्रोनाउन की टेबल के साथ अब हम हिया भी बोल सकते हैं। मुजक्कर से मौनस का तरीका मुस्लिमुन, एक मुसलमान मर्द है, और उसके आखिर में आप गोल ता लगा देंगे, ठीक है, तो ये बन जाएगा मुस्लिमातुन, ठीक है। तो ये जरा मुझे यहाँ से हैंड रेज करें, कौन पढ़ के बताएंगे ये सारे बाकी मुजक्कर से मौनस, जल्दी से मिनाइल तौसीफ, जल्दी से बताइए। मुस्लिमुन मुस्लिमातुन मुमिनुन मुमिनातुन सालिहुन सालिहातुन काफिरुन काफिरातुन मुशरिकुन मुशरिकातुन। माशाल्लाह, वेरी गुड अटेम्प्ट, बहुत अच्छी एफर्ट। इसी तरह बहुत सारे वर्ड्स हम सीख सकते हैं। तो मुजक्कर से मौनस बन गया, ठीक है, और अगर हम हुआ और हिया को इसके साथ जोड़ दें तो हम आराम से पढ़ सकते हैं हुआ मुस्लिम हिया मुस्लिमा एंड सो ऑन, ठीक है ना, राइट। एक बात आपको ये बताई थी कि जो अटैच डिटैच प्रोनाउन के साथ, जैसे हमने हुआ हम अंता आना अंतुम नहनु के साथ हिया को जोड़ा था, इसी तरह जो हमने, ये तो डिटैच था ना, अटैच प्रोनाउन में जो हमने पढ़ा है हु हम का यी कुम ना, इसके साथ हमने एक और मौनस जोड़ लिया है हा, यानी हु उस एक मर्द के लिए कोई भी चीज, और हा उस और एक औरत के लिए कोई भी चीज, या इस मानों में हम इस्तेमाल करते हैं। मिसाल क्या है, अगर हम अबू बक्र की बात कर रहे हैं, ही इज अ मेल पर्सन, तो हम कह रहे हैं अबू बक्र रदी अल्लाह अनहु, अबू बक्र अल्लाह राजी हुआ उनसे, ठीक है। आयशा रदी अल्लाह अनहा, क्योंकि वो खातून है तो उनके लिए हा आ रहा है, राइट। सो ये हमने स्टडी किया था, जैसे रब्बुहू उस एक मर्द का रब होता है, रब्बुहा उस एक औरत का रब, दीनुहा किताबुहा अकॉर्डिंगली है, ठीक है, लेफ्ट हैंड से इशारा होगा, ठीक है। इसको प्रैक्टिस कौन करेंगे, मुजक्कर मोनस दोनों के साथ, शर्त ये है कि आप जहां भी हैं इशारे जरूर करें, रब्बुहू रब्बुहा जी, कौन प्रैक्टिस कर रहे हैं पूरी क्लास में से, कौन अभी एक्टिवली मौजूद है जो कि मुजक्कर से मोनस की प्रैक्टिस करेंगे, जी हुरिया एंड सीरत माइक ऑन कर लें। रब्बू रब्बू हु रब्बू हा दीनू हु दीनू हा किताबु हु किताबु हा रसूलु हा इस्मु हु इस्मु हा। माशाल्लाह, एंड आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा कि ये हु वाले सारे इशारे मुजक्कर हैं तो राइट हैंड से इशारा है, और हा वाले वर्ड्स मोनस के लिए हैं तो लेफ्ट हैंड से इशारा है। माशाल्लाह सिस्टर, यू डिड वेरी वेल। आगे चलते हैं हम, और क्या देखते हैं अगला कॉन्सेप्ट, हम कौन सा रिवाइज करें। जी मोनस तो बनाना आपने सीख लिया, बहुत अच्छा, ठीक है। अब आपने जो मोनस सीखा था, मुस्लिमुन एक मुसलमान मर्द से मुस्लिमातुन बनाया था गोल ता लगाकर, एक मुसलमान औरत। अब अगर ज्यादा औरतें हो तो हम जमा कैसे बनाएंगे, जैसे मुजक्कर की जमा में हमने कहा था मुस्लिमुन के आगे वाव नून या नून लगा दें, मुस्लिमुना मुस्लिमीना बनेगा, मुस्लिमुन मुस्लिमीन। तो मोनस मुस्लिमातुन से ज्यादा अगर खवातीन हो तो हम गोल ता को हटा देंगे, गायब कर देंगे, डिलीट कर देंगे, और उसकी जगह अलिफ और पूरी वाली ता लगाएंगे, लंबी ता भी जिसको बोलते हैं, तो बन जाएगा मुस्लिमतुन मुस्लिमातुन, राइट, मोमिनातुन मोमिनातुन। तो इसका इशारा आप ऐसे भी कर सकते हैं लेफ्ट हैंड से, मुस्लिमतुन मुस्लिमातुन मोमिनातुन मोमिनातुन, इफ यू कैन यू वांट टू डू इट। तो अभी इस पे ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, हम क्विज के बाद भी इसको सीख लेंगे, ठीक है, अभी आप पढ़ने पे फोकस करें। सालिहतुन सालिहातुन काफिरतुन काफिरातुन मुशरिकतुन मुशरिकातुन, यानी यहाँ मीम नून हा रा और काफ के साथ अलिफ नहीं है तो इसको खींच कर नहीं पढ़ना, लेकिन जमा में अलिफ है तो पढ़ते हुए साफ पता चलना चाहिए कि आप इसको थोड़ा सा खींच कर पढ़ें, ताकि क्लियर हो जाए कि मुजक्कर वाहिद कौन सा है मोनस और जमा मोनस कौन सा है, ठीक है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, सब देख लें गौर से। अगर तो मुस्लिमातुन एक मुसलमान औरत के नाम के आगे, मुस्लिमातुन के आगे दो पेश आ रहा है, ठीक है, तो आप जब कहेंगे मुस्लिमात
तो आप दो पेश ही लगाएंगे, मुस्लिमातुन मुमिनातुन मुमिनातुन सालिहतुन सालिहातुन। लेकिन अगर मुसलमान औरत का जिक्र हो रहा है और मुस्लिमा के आखिर में दो पेश नहीं आ रहा बल्कि दो जबर या दो जेर आ रहा है, तो आप जमा बनाते हुए दो जेर ही लगाएंगे। दो जबर दो जेर दोनों की सूरतों में आप दो जेर लगाएंगे, कभी भी मोनस जमा के आखिर में दो जबर नहीं आएगा। याद रखें, मुस्लिमातुन से मुस्लिमात मुस्लिमातुन और मुस्लिमातन मुस्लिमातिन से मुस्लिमातिन बनता है। इसी तरह आखिरी दोनों आप मुझे बता दें, कौन बताएगा मुमिना और सालिहा की पोर्शन को, कौन पढ़ के बताएगा मुझे? जी चलो इसे हैंड रेज कीजिए, या हैंड रेज है मरियम फिजा, आप लोग माइक ऑन कर लें इफ पॉसिबल फॉर यू। ओके हम कुछ और सिस्टर्स देख लेते हैं, दे आर नॉट हियर। अभी फिजा तारिक ने हैंड रेज किया हुआ था, कहाँ चली गई फिजा तारिक? एनी ऑफ यू, एनी ऑफ यू, आपको अभी तो देख के पढ़ना है, इट्स नॉट डिफिकल्ट एट ऑल। मिनाहिल आप पढ़ लीजिए, माइक ऑन कर लें। जी आवाज नहीं आ रही है आपकी, मिनाहिल तोसीफ मैंने हैंड रेस किया हुआ है। जी माइक ऑन कर लें। तहसीन बोलो। हाँ तहसीन सिस्टर आपका नेम क्या है, असला पहले तो नेम बताइए अपना। तहसीन ताहिरा। ओके आपका असल में रीनेम नहीं किया हुआ तो पता नहीं चलता कि आप हैं, कुछ और लिखा हुआ आ रहा है। मोमिनातुन सिस्टर तहसीन आप पढ़िए प्लीज। मोमिनातुन मोमिनतन मोमिनातिन मोमिनातिन सालिहतन सालिहातन सालिहतन सालिहातिन सालिहतिन सालिहातिन। तो सिस्टर तहसीन आप जरा क्लियर कर दें कि यहाँ क्या किया है हमने, जी दो पेश के साथ क्या किया है, वो दो जबर दो जेर में क्या किया है? आपने यूं बताया था कि अगर सिंगल के ऊपर वाहिद के ऊपर दो पेश हैं तो हम उसका प्लूरल करते हुए भी दो पेश लगाएंगे, और अगर दो जबर हैं या दो जेर हैं वाहिद में तो हम उसका जमा करते हुए भी दोनों तरफा दो जेर लगाएंगे, दो जबर नहीं इस्तेमाल करेंगे। माशाल्लाह दैट्स राइट वेरी गुड। ओके तो ये हम प्रैक्टिस हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ऑलरेडी आप देखते लोग घूम हैं। के टेबल के साथ प्लीज अपने माइक्स बंद कर लीजिए फौरन से, क्योंकि घर से शोर आना शुरू हो जाता है। थैंक यू सो मच। अच्छा तो हमने हु हम के साथ रब लगाकर हम प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसका रब, रब हु उसका रब, किताब हु उसकी किताब, दीन हु उसका दीन, बहुत सारे लफ्ज जो चाहें आप लगा के प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है ना? आगे बढ़ते हैं और इसी तरह ये भी हम देख चुके हैं जी। तो हुआ हम के टेबल के साथ हुरूफ भी हम लगा सकते हैं, हमने 9 लफ्ज हुरूफ की कैटेगरी में पढ़े हैं, अभी तो हम इस्म के बारे में ज्यादा बात कर रहे थे ना, अब हम आए हैं हुरूफ की तरफ, राइट? तो उसमें जैसे ला और ली, मिन और अन पढ़ा, ठीक है, इनकी मिसालें भी पढ़ी हमने, ये मैं आपको दिखा रही हूँ, आपको आती है, सिर्फ नजर डालें और इसको आपने प्रैक्टिस भी करना है, और इन सबको हमने बारी बारी अटैच प्रोनाउन के साथ जोड़ दिया, ठीक हो गया? और इसी तरह बी फी और आला, इनके मिसालें मानी आपने पढ़े हैं, ये आपको पता होने चाहिए, इनको हमने हु हम के टेबल से साथ जोड़ दिया, राइट? इसके बाद इला मा और इंदा, इनके मानी और मिसालें भी आपने पढ़ी हैं, इनको भी हु हम के टेबल से जोड़ दिया। तो ये 9 टेबल्स हमारे बन गए, कुछ मुश्किल नहीं है, ये 9 नहीं है, मैं इसको एक ही समझती हूँ, क्योंकि टेबल तो एक ही फॉर्मेट पे है, सिर्फ आपने लफ्ज तब्दील करना है। इसमें सिर्फ एक ये फर्क आया था, कुछ लफ्जों कुछ टेबल में शद आ रहा था, वो इसलिए आ रहा था कि जहां पर एक हर्फ डबल हो जाता है ना, जैसे इला से टेबल बनाया तो इला में पहले से एक या था और एक फॉर्मूला के अंदर यी था, यानी वो भी या है, तो दो होने की वजह से शद आया, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से प्रैक्टिस कर सकते हो। लेकिन इन 9 लफ्ज जिनको हुरूफ की कैटेगरी में हमने स्टडी किया है, इनमें से दो अल्फाज को याद रखें, यानी माह और इंदा, माह का मतलब साथ है, इंदा का मतलब पास है, ये दोनों असल में इस्म है लेकिन ये हर्फ की तरह एक्ट कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, बस ये आपको याद होना चाहिए। अस्माए इशारा का टेबल हमने पढ़ा था, इशारे गौर से देख लें, हादा ये जो पास कोई चीज मौजूद है, जैसे ये मोबाइल फोन है, ये बिल्कुल मेरे सामने है, पास है, हादा ये, अगर यहाँ ज्यादा चीजें हैं तो हम कहेंगे हा उलाई, ये सब, जालिका वो, उलाइका वो सब, ठीक है? तो ये मुजक्कर के लिए है इसलिए मैं राइट हैंड से इशारा कर रही हूँ। मोनस में क्या होगा, हादा की जगह आ जाएगा हाजा, ये था ना, तो आप मोनस के लिए कहेंगे हाजी ही, ये सब, ठीक है, सॉरी
हाजा ये मुजक्कर, हाजी ये मोनस, इसी तरह जालिका वो मुजक्कर, तिलका वो मोनस। अब मजे की बात यह है कि जब हम अस्माए इशारा का मोनस का टेबल देखते हैं उसमें जमा सेम है, मुजक्कर मोनस अस्माए इशारा में जमा सेम है, हा उलाई दोनों में और उलाई का दोनों में, तो राइट लेफ्ट हैंड से आप देख सकते हैं। सो मोनस का टेबल लेफ्ट हैंड से होगा, हाजी हा उलाई तिलका उलाई का, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना। सो आगे बढ़ते हैं हम, और या यहाँ मैं अफ़ाल की तरफ बढ़ने से पहले सिर्फ ये बताना चाहूंगी कि आपके हरफे जर की चार बातें बताई गई थी और वो चार बातें आपको पता होनी चाहिए, आप उनको खुद प्रैक्टिस करेंगे देखेंगे, क्योंकि सिर्फ चार लाइंस में आपको दी गई हैं ताकि वो चार बातें आपको पता होगी क्या है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और मैं चाहूंगी आप टीम वर्क में सेंड करें वो शॉर्टली लिखकर, ठीक है, मैं देखती हूँ किसको असाइनमेंट याद रहेगी सबसे पहले। और लेसन के बाद आप भेजेंगे, और अफाल की तरफ आते हैं, ये हमारा आज का लास्ट टॉपिक है जिसको हम देख रहे हैं, तो गौर से देख लीजिए, अगले सिर्फ चंद मिनट समय चाहिए, 2-3 मिनट इंशाल्लाह। फेल, इसम पढ़ लिए, हर्फ पढ़ लिए, फेल पे आ जाते हैं। फेल होता है कोई भी काम जिसमें वक्त जमाना भी हो, आमतौर पर अक्सर ज्यादातर अरबी में फा आइन लाम फाता हा नून सौदरा दौदराबा, यानी तीन हरूफ से मिलकर कोई भी फेल बनता है। फेल की तीन टाइप्स आपको इंट्रोड्यूस कराई गई है यहाँ पर, वो कौन कौन सी हैं, मादी, मुदारे और अम्र। मादी यानी काम हो गया, मुदारे काम अभी हुआ नहीं है, या तो वो प्रेजेंट में हो रहा है या फ्यूचर में होगा। अम्र किसी काम का किसी को हुक्म देना या रिक्वेस्ट करना, ठीक है। अभी तक हमने मिड क्विज तक सिर्फ मादी को ही पढ़ा है, मुदारे अम्र नहीं पढ़ा, तो इसको हम बस इतना ही समझेंगे, अभी हम आगे मादी की तरफ चलते हैं। मादी का टेबल हमने ही पढ़ा था कि ये मेन टेबल है, मेन टेबल, तो उर्दू में सांचा कहा था ना हमने, शेप, इसी के अंदर अब सारे टेबल्स फिट होंगे, क्यूसी टू थ्री आगे चलते जाएंगे, तो ये मेन फा फा आइन लाम से ही शुरू होती है कहानी, ठीक है। तो फा आइन लाम से हमने कहा फाला उसने किया, कोई भी काम किया, राइट, कुरान कोर्स किया बिलफर्ज, फालो उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फाल तुम आप सब ने किया, फालना हमने किया। अब इसमें हुआ क्या था, हमने ये जहाज की एग्जाम्पल है कि जहाज जब उड़ जाता है और हम उसको देख रहे हो, हमारे पास से फ्लाई कर गया तो उसका पिछला हिस्सा नजर आ रहा है, आखिरी हिस्सा, राइट, तो जहाज चला गया, मादी हो गया तो उसका आखिरी हिस्सा नजर आ रहा है। इस तरह आप याद रखें कि इसका फॉर्मूला यानी अलामतें जो मादी की हैं वो लफ्ज के आखिर में लगती हैं, कभी भी शुरू में नहीं लगती। जैसे कि ये है, लफ्ज आपको दिया है फाला, आप उसके साथ मादी की अलामतें लगा दें टेबल बन जाएगा, फाला उसने किया से आप बनाएंगे, ऊ ता तू तुम ना जोड़ेंगे, बस फाला से फालू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना। व्हाट्स डिफिकल्ट, सिर्फ एक फॉर्मूला याद करना क्या मुश्किल है, आप में से कोई भी माइक ऑन करके मुझे अलामतें पढ़ के बताएं, सिर्फ अलामतें जी, फाला से कोई भी माइक ऑन कर सकता है, फाला से ये ब्लू कलर वाली अलामतें जो हैं ये पढ़कर सुनाएं, जिसको मैं फॉर्मूला कह रही हूँ। तू ता तू तुम ना माशाल्लाह, फाला के बाद ऊ ता तू तुम ना, तू तुम ना माशाल्लाह। अब जितने भी टेबल्स हैं यानी इस पूरी बुक में 11 टेबल्स हैं जो हमने मादी के पढ़ने हैं, उन 11 वर्ड्स के साथ आपने ऊ ता तू तुम ना लगाना है। व्हाट्स डिफिकल्ट, इट्स वेरी इजी। और एक मोनस का लफ्ज आएगा, वो हम आगे पढ़ेंगे तकरीबन लास्ट लेसन में, एंडिंग लेसन में, उसको हम अभी नहीं देख रहे। अच्छा, 11 टेबल्स बोले हैं ना मैंने आपको, 11 टेबल्स में सब एक सेट में नहीं है, 11 टेबल्स को अलग अलग ग्रुप बने हुए हैं, फ्रेंड्स के अलग ग्रुप हैं, ठीक है। पहले ग्रुप में जिसको पहला सेट कहते हैं, 3 टेबल्स, पहले सेट का नेम है फा, उसका ग्रुप लीडर है आप कह सकते हैं फतह, फाला उसने किया, फतह उसने खोला, जाला उसने बनाया। सो यहाँ आप कोई भी फॉर्मूला, मतलब एक ही फॉर्मूला किसी भी लफ्ज से लगाएं तो टेबल बनता है, ठीक है। ये देखें, जाला का बन गया, जाला जालू, जालता जालतू, जालतुम जालना, इसी तरह फतह फतहु, फतहता फतहतु, फतहतुम फतहना, ठीक है। सो आपने देखा कि मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ ये अलामतें लगाई हैं, तर्जुमा आपने पहले ही देख लिया है। अब दूसरे सेट की प्रैक्टिस आप करेंगे, पहले सेट के 3 टेबल हो गए, अब दूसरे सेट के 4 हैं जिसमें ग्रुप लीडर है नासरा और उसके फ्रेंड्स हैं बाकी ग्रुप में खलका आबदा वकरा, तर्जुमा आप देख रहे हैं। सो यहाँ नासरा का टेबल कौन सुनाएगा मुझे, और जल्दी से जी, प्लीज टर्न ऑन योर माइक। माशाल्लाह, बहुत लोग हैंड रेज करें, वेरी गुड। मोहम्मद यूसुफ माइक ऑन कर लें। नसरा
नसरू नसरत नसर तू नसर तुम नसर ना माशाल्लाह। और बेटे तर्जमा आता है आपको इसका? नसरा उसने मदद की, नसरू उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसर ना हम सब ने मदद की। माशाल्लाह। तो दोनों तरह टेबल हमें आना चाहिए, तर्जमे के साथ भी, और जब तर्जमे में हम एक्सपर्ट हो जाएंगे तो हमें तर्जमा पढ़ने की जरूरत ही नहीं होगी, तो फिर हमें सिर्फ अरबी में भी आना चाहिए। माशाल्लाह। यूसुफ आप एक और टेबल पढ़ेंगे, दो टेबल पढ़ें क्योंकि बहुत टेबल्स हैं अभी हमारे पास। खाला का खलका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतू मैंने पैदा किया, खलकतुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। माशाल्लाह। तो देखिए यूसुफ ने कितनी एक ही फ्लो में माशाल्लाह इतने अच्छे से अदा किया है, कहीं कोई अलामत इनको भूली नहीं है। तो अभी हम नेक्स्ट टेबल के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगी मिनाहिल से। मिनाहिल प्लीज ये टेबल पढ़िए तर्जमे के साथ। जी आबदा इसने इबादत की, आबदू उन सब ने इबादत की, आबदता आपने इबादत की, आबद तू मैंने इबादत की, आबद तुम आप सब ने इबादत की, आबदना हम सब ने इबादत की। वेरी नाइस माशाल्लाह। मैंने आपको बता दिया था कि सिर्फ इन इन टेबल्स में, मादी के टेबल टेबल्स में सिर्फ यहीं पर दाल और ता की आवाजें एक जैसी होती हैं। सो यहाँ पर शाद आ रहा है, आपने बस याद रखना है अबद ता अबद तू अबद तुम में। इसकी रीजन डिटेल में समझाई थी, आप रिकॉर्डिंग में देख भी सकते हैं माशाल्लाह। अगला टेबल हम देखते हैं हमारे पास राइट जकरा, अभी हमने नहीं देखा, चलें जकरा हम सुन लेते हैं क्लास में। किससे सुनेंगे हम? आमना महबूब, माइक ऑन करें, तर्जमे के साथ सुनाइए। आमना महबूब जल्दी से माइक ऑन कर लो सिस्टर, यू नो टाइम इज अप, एक्चुअली ऑलरेडी टाइम जो है वो आगे चला गया है हमारी टाइम से, और उसमें लेट हम इसीलिए होते हैं क्योंकि जब आप लोगों की प्रैक्टिस होती है माइक जाकर भी है उसमें होते हैं। जी सिस्टर, उसने याद किया, जाकर उन सभी ने याद किया, जकर था आपने याद किया, जकर तू मैंने याद किया, जकर तुम आप सभी याद किया, जकर ना हम सभी याद किया। माशाल्लाह सिस्टर आमना बहुत अच्छा टेबल सुनाया है। अब हम आते हैं तीसरा सेट, फेल मादी का। सो सॉरी, तीसरे सेट में सिर्फ एक ही टेबल है जिसको कहते हैं द्वारावा। तो अब तक कितने टेबल हो चुके हैं जरा माइक ऑन करके बताएं, अभी जो हमने प्रैक्टिस की है पहले दूसरे और तीसरे सेट में, प्लस करें जरा टोटल कितने बने, कितने सेवन टोटल हुए? मैम, सेवन टेबल सेवन अभी थर्ड वाले को मिलाकर, एट तीसरे सेट को मिलाकर बताएं, एट हुए हैं। दैट्स राइट, पहले सेट में तीन है जिस सेट का नाम है फा, दूसरे सेट में चार है जिसका नाम है नून, तीसरे सेट में एक ही है दौराबा जिसका नाम है द्वार। तो ये टोटल हो गए चार। चलिए जी दौराबा का टेबल हम देखते हैं कि हमें सुनाएंगी, हैंड रेज कीजिए। सो हुरिया एंड सीरत, मैं चाहती हूँ दोनों सिस्टर्स साथ साथ सुनाएं अगर दोनों मौजूद हैं तो, एक अरबी पढ़ें और एक तर्जमा पढ़ें। जी दराबा उसने मारा जराबू, उन सब ने मारा जराबता, आपने मारा जराबतू, मैंने मारा जराबतुम, आप सब ने मारा जराबना, हम सब ने मारा। माशाल्लाह ग्रेट, देखिए कितनी कितनी मोहब्बत से दोनों सिस्टर्स इकट्ठा लेसन सुन रही है, कितनी अच्छी बात है। यूनिटी पे भी अल्लाह ताला आपको रिवॉर्ड देगा और कुरान की एफर्ट पर भी माशाल्लाह। तो ये क्योंकि मारने वाली बात हो गई हो रही है ना, तो ये आपको याद रहेगा इस तरह से कि इसका कोई दोस्त ही नहीं बना है इस ग्रुप में, इस कोर्स में, लिहाजा ये अकेला है तीसरे सेट में, ठीक है, और इसका नाम है दुआद। आखिरी सेट, तीन टेबल्स हैं यहाँ, चौथा सेट जिसको हम कहते हैं, और इसका नाम है शॉर्ट नेम सीन, सामिया से, समिया उसने सुना, आलिमा उसने जाना यानी इल्म हासिल किया, आमिला उसने अमल किया। लाम और मीम को ना यहाँ आप लोगों ने जेहन में रखना है, कुछ लोग मिस्टेक कर देते हैं लापरवाही से, ध्यान रखना है लाम पहले है तो इल्म है, जानने की बात हो रही है, इल्म हासिल करना कुछ जानना होता है ना, टू गेट समथिंग, टू नो समथिंग, राइट, और अमल करना कोई काम करना होता है। तो इसके तर्जुबे में कहीं पर भी आपने गलती नहीं करनी, एक में मीम पहले एक में लाम पहले। ओके समय आ गया, टेबल हम सुन लेते हैं, सिस्टर तहसीन आप सुना दें। सिस्टर सिस्टर जल्दी से, सिस्टर तहसीन आर यू देयर? सिस्टर तहसीन शायद अभी नहीं है, तो हम सुन लेते हैं। सिस्टर राइट, एनी अदर पर्सन, कोई न्यू पर्सन भी ज्वाइन कर रहा है हमें प्रैक्टिस के लिए? फिजा तारिक आप माइक ऑन कर लें।
सुना हम सब ने सुना, वेरी इजी। अली माँ का टेबल हम सुनते हैं सिस्टर फरजाना अब्बास से। प्लीज माइक ऑन कर लें। फरजाना अब्बास सिस्टर, आपका माइक ऑन नहीं है। ओके, कोई बात नहीं सिस्टर, मे बी कहीं बिजी हैं। जी सिस्टर, जल्दी से पढ़िए। आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सबने जाना, आलिम तू आपने जाना, सॉरी आलिम ता आपने जाना, आलिम तू मैंने जाना, आलिम तुम आप सबने जाना, आलिम ना हम सबने जाना। हम सब ने जाना, माशाल्लाह। आखिरी टेबल हम लोग अभी देख रहे हैं कि कौन सुनाएगा हमें। ये है आमिला का टेबल। मैं यहाँ देख रही हूँ क्लास में हमारे छोटे से ब्रदर हैं, ब्रदर अब्दुल मोहिमिन। अब्दुल मोहिमिन, आप प्रेजेंट हैं, एक्टिव हैं क्लास में? माइक ऑन करें, पॉसिबल फॉर यू? यस, प्लीज टेबल पढ़िए। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सबने अमल किया, अमिलना हम सबने अमल किया। माशाल्लाह अब्दुल मोहिमिन बेटे, आपने बहुत अच्छा प्रैक्टिस किया है। अल्लाह ताला आप सबको जजाए खैर अता फरमाए। बहुत सारे लोग टेबल पढ़ना चाह रहे हैं, तो ऐसा करते हैं, अमल करना, इल्म हासिल करना और अमल करना कितना जरूरी है। हम सबको कोशिश करनी है, मुझे और आपको, कि हम हर अच्छे काम पर अमल करें और हर बुरे काम से दूर रहें। ठीक है, तो यहाँ ऐसा करते हैं, मैं इशारा करूंगी इसी टेबल में से और आपने लफ्ज ढूंढ कर बोलना है। आप सब भी माइक ऑन करके बोल सकते हैं, लेकिन हर कोई एक बार बोलेगा। ठीक है, मैं इशारा करती हूँ, आप जल्दी से लफ्ज बोलें। अमिलता माशाल्लाह सब माइक ऑन करके बोल सकते हैं। अमिलता, ओके। आप सब देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं? इतने लोग हैं क्लास में, अभी तो हैंड रेस कर रहे थे। जल्दी से बताइए ये क्या है। तुम अमिल तुम, ओके। माशाल्लाह अमिल उन सब ने अमल किया, माशाल्लाह, अमिला ओके। okay, ये बड़ी अच्छी एक्टिविटी है, एक और टेबल के साथ कर लेते हैं। तमिया राइट, अब बताइए मैं क्या कह रही हूँ। तू समीर तू मीम के नीचे जेर है, माशाल्लाह समय तुम माशाल्लाह। बताइए बताइए, इशारा देके बताइए। समीउ, आऊ समय आता समयता, आना। वेरी नाइस वेरी नाइस। तो इशारों की पहचान बहुत जरूरी है। आई नो के बहुत सारे छोटे छोटे कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो हमने आज नहीं पढ़े, लेकिन डेफिनेटली इसीलिए हमने तसल्ली से पूरी क्लासेस स्टडी की थी। लेकिन बहुत सारी चीजों को हमने थोड़ा टच जरूर किया है, हल्का हल्का सा जरूर देखा है। तो अब आप इनको अगर मजीद तसल्ली से समझना चाहें, आपके पास काफी सारे दिन हैं मिड क्विज से पहले, आप उस लेसन पर जाकर जो आपको कंफ्यूज कर रहा है आप स्टडी कर सकते हैं। और फिर भी शॉर्ट टाइम में समझना चाहें, आपको लगे कि पूरी रिकॉर्डिंग में शायद अभी मुश्किल है, कोई बात नहीं, आप मुझे मैसेज फॉरवर्ड करें एज अर्ली एज पॉसिबल। मैं कोशिश करूंगी आपको जल्द अज जल्द रिप्लाई करूं और आपको शॉर्टली समझा दूं कि इस कॉन्सेप्ट का ये मतलब है। ठीक है, इतनी आसानी तो मैं आपके लिए कर सकती हूँ। एस्क क्वेश्चन 100 टाइम्स, मैं आपको 100 टाइम रिप्लाई करूंगी इंशाल्लाह, लेकिन कॉन्सेप्ट को मुकम्मल करने की कोशिश करें। हम सबको कुरान सीखना है और आगे बढ़ना है, और इस रास्ते पर हमने 11 चैप्टर्स में 131 वर्ड सीखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और 30,000 से ज्यादा, 31,000 के करीब हम सीख चुके हैं। माइक ऑन करके अल्हम्दुलिल्लाह कह दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स राइट दैट्स राइट। आई नो के कमिटमेंट के मुताबिक अब उससे ज्यादा टाइम हो चुका है, क्योंकि एंडिंग में आप लोगों की पार्टिसिपेशन ज्यादा हुई, तो मुझे अच्छा लगा कि आप लोग टेबल सुना लें, वरना हम जल्दी भी इसको एंड कर सकते थे। ठीक है, एनीवेज, अल्लाह आपको जजाए खैर अता फरमाए। आपका एक एक लम्हा जो आपने यहाँ दिया है, अल्लाह ताला हमेशा रिवॉर्ड देते हैं, कभी भी जाया नहीं करते किसी के अच्छे अमल को। अल्लाह ताला आपसे बहुत राजी होंगे, आपको सब अच्छा कुछ अता करें, दुनिया में भी, इस दुनिया में भी, और अगली हमेशा वाली दुनिया में भी। हम दुआ मांगते हैं कि अल्लाह कुरान पर ईमान लाने के साथ हमें उसको पढ़ने समझने गौर करने याद करने अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। और आमीन। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। मिड क्विज के बाद इंशाल्लाह
अगले लेसन में हम इस दुआ का तर्जमा करेंगे क्लास में, क्योंकि ऑलमोस्ट हम इसके तर्जमे को ऑलमोस्ट इस कोर्स में समझ चुके हैं अब तक। अल्लाह आप सबसे राजी हो। अपना बहुत ख्याल रखें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम्म।